Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse, and a little yellow dog and a little red wagon, and a Rialio Trulio little pet dragon. कवि कहता है कि एक बार बेलिंडा नाम की एक छोटी सी लड़की थी। वह एक छोटे से सफ़ेद घर में रहती थी। वह कुछ प्राणियों के साथ रहती थी, जिनमें एक काली बिल्ली का बच्चा, एक ग्रे माउस, एक पीला कुत्ता और एक ड्रैगन था। उसके पास एक लाल रंग की वैगन थी, जो एक बच्चों के खेलने की गाड़ी थी। Now the name of the little black kitten was Ink, and the little grey mouse, she called him Blink, and the little yellow dog was sharp as mustard, but the dragon was a coward, and she called him Custard. कवि उन सभी जानवरों के नाम के बारे में बताता है जिनका नाम बेलिंडा ने खुद रखा है। उनका कहना है कि काली बिल्ली के बच्चे का नाम इंक है, ग्रे माउस का नाम ब्लिंक है, कुत्ते का रंग पीला होने के कारण उसका नाम मस्टर्ड है, और ड्रैगन जो कि कायर और कमज़ोर है उसको कस्टर्ड कहा जाता है। कस्टर्ड द ड्रैगन हैड बिग शार्प टीथ एंड स्पाइक्स ऑन टॉप ऑफ हिम एंड स्केल्स अंडरनीथ, माउथ लाइक ए फायरप्लेस, चिमनी फॉर अ नोज, एंड रियलियो ट्रूलियो डैगर्स ऑन हिज टोज। कवि ने ड्रैगन के बारे में बताया है कि ड्रैगन के दांत बहुत नुकीले और तेज़ थे और उसके सिर पर स्पाइक्स थे। उसके पूरे शरीर पर स्केल्स थे। उसके मुंह को फायरप्लेस से कंपेयर किया गया है और उसकी नाक को चिमनी से कंपेयर किया गया है, जो धुएं को बाहर निकालने के लिए उपयोग की जाती है। उसके पैर नुकीले चाकू यानी खंजर की तरह हैं। बेलिंडा was as brave as a barrel full of bears, and Ink and Blink chased lions down the stairs. Mustard was as brave as tiger in a race, but Custard cried for a nice safe cage. अब कवि कविता के कैरेक्टर्स के बारे में बताता है। कवि ने बेलिंडा की बहादुरी को भालुओं के समूह से कंपेयर किया है और यह बताया है कि इंक और ब्लिंक इतने बहादुर थे कि शेरों का भी शिकार कर सकते थे। यहाँ उन्होंने बिल्ली के बच्चे और छोटे चूहे की बहादुरी दिखाई है। मस्टर्ड इतना बहादुर था जितना टाइगर गुस्से में बहादुरी दिखाता है, लेकिन उन सब के विपरीत कस्टर्ड था। कस्टर्ड ड्रैगन बहादुर नहीं था, वह हर चीज़ से इतना डरता था कि वह हमेशा एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोता रहता था। बेलिंडा tickled him, she tickled him unmerciful. Ink, Blink and Mustard, they rudely called him Percival. They all sat laughing in the little red wagon at the Rialio Trulio cowardly dragon. बेलिंडा ने बहुत ही क्रूर तरीके से ड्रैगन को गुदगुदाया। इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड ने उसकी तुलना पर्सिवल नामक एक डरपोक से की, जिसे बहादुर माना जाता था, लेकिन डरपोक होने के कारण वह भाग गया। वे अपनी छोटी रेड वैगन में बैठकर ड्रैगन को चिढ़ाया करते थे। बेलिंडा giggled till she shook the house, and Blink said weak, which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age, when Custard cried for a nice safe cage. कवि कहता है कि बेलिंडा इतनी जोर से हंसती थी कि उसकी आवाज़ पूरे घर में गूंजती थी। ब्लिंक और इंक कस्टर्ड की हंसी उड़ाया करते थे और तरह तरह की आवाज़ें निकाला करते थे। जब भी ड्रैगन एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोया करता था, तब सभी उसकी उम्र पूछकर उसको चिढ़ाया करते थे। Suddenly, they heard a nasty sound, and Mustard growled, and they all looked around.
Meouch cried Ink, and ooh cried Belinda, for there was a pirate climbing in the window. जब वे सब कस्टर्ड का मजाक उड़ा रहे थे तो उन्हें घर में किसी के घुसने की आवाज़ सुनाई दी। तभी उन्होंने खिड़की की ओर एक पायरेट को दीवार पर चढ़ते देखा। कुत्ते ने उस पर भौंक दिया और सभी समुद्री डाकू यानी पायरेट को देखकर बहुत ज़्यादा डर गए थे। पिस्टल इन हिज लेफ्ट हैंड, पिस्टल इन हिज राइट, एंड ही हेल्ड इन हिज टीथ ए cutlass bright. His beard was black, one leg was wood. It was clear that the pirate meant no good. कवि ने समुद्री डाकू के बारे में बताया है। वह अपने दोनों हाथों में पिस्टल लिए हुए था और उसके मुंह में एक छोटी तलवार थी जिसे वह अपने दांतों से पकड़े हुए था। उसकी दाढ़ी काली और लंबी थी और उसका एक पैर लकड़ी से बना था। उसने उन सब पर अटैक करने की कोशिश की। बेलिंडा पेल्ड एंड शी क्राइड हेल्प हेल्प, बट मस्टर्ड फ्लेड विद अ टेरिफाइड येल्प। इंक ट्रिकल्ड डाउन टू द बॉटम ऑफ द हाउसहोल्ड एंड लिटिल माउस ब्लिंक स्ट्रेटेजिकली माउस होल्ड। जब उन सब ने समुद्री डाकू को देखा तो वे घबरा गए। बेलिंडा इतनी भयभीत थी कि वह डर के मारे पीली पड़ गई और मदद के लिए रोने लगी। मस्टर्ड और इंक खुद को बचाने के लिए घर से दूर भाग गए और ब्लिंक खुद को बचाने के लिए अपने छोटे से माउस होल में घुस गया। बट अप जंप्ड कस्टर्ड स्नॉटिंग लाइक एन इंजन, clashed his tail like iron in a dungeon. With a clatter and clang and a jangling squirm, he went at a pirate like a robin at a worm. जिन सबको बहादुर बताया गया था वो सभी डर गए। तभी कस्टर्ड ने अपनी बहादुरी दिखाई। कस्टर्ड ने छलांग लगाई और इतनी भयंकर आवाज़ निकाली जिस तरह से एक इंजन निकालता है। उसने गुस्से में अपनी पूंछ को इतनी ज़ोर से इधर उधर पटका और ऐसी आवाज़ निकाली जैसे आयरन रोड्स के गिरने पर आती हैं। जिस तरह रोबिन नाम की चिड़िया अपने शिकार कीड़े पर अटैक करती है, उसी तरह कस्टर्ड ने भी पायरेट पर अटैक कर दिया। द पायरेट गेप्ड एट बेलिंडा's ड्रैगन एंड gulped some grog from his pocket flagon. He fired 2 bullets, but they didn't hit, and Custard gobbled him every bit. पायरेट ने बेलिंडा के ड्रैगन को गुस्से से घूरा और अपनी पॉकेट से एक फ्लैगन नाम का बर्तन निकालकर ग्रोग पी। उसके बाद उसने कस्टर्ड पर 2 बुलेट्स फायर किए, पर कस्टर्ड ने उन दोनों बुलेट्स को डॉज कर लिया और पायरेट को खा गया। बेलिंडा embraced him, Mustard licked him, no one mourned for his pirate victim. Ink and Blink in glee did gyrate around the dragon that ate the pirate. बेलिंडा ने कस्टर्ड को प्यार किया और मस्टर्ड ने उसे प्यार से चाटा। कोई भी पायरेट के लिए नहीं रो रहा था। इंक और ब्लिंक खुशी के मारे ड्रैगन के चारों ओर नाचने लगे। But presently up spoke little dog Mustard. I'd have been twice as brave if I hadn't been flustered. And up spoke Ink, and up spoke Blink. We would have been 3 times as brave, we think, and Custard said, I quite agree that everybody is braver than me. पर तभी मस्टर्ड अपनी बढ़ाई करने लगा और यह कहने लगा कि वह कस्टर्ड से दुगना बहादुर है। अगर वह कंफ्यूज ना होता तो वह पायरेट को अच्छे से सबक सिखा सकता था। उसके बाद इंक और ब्लिंक भी अपनी बढ़ाई करने लगे और यह बताने लगे कि वह कस्टर्ड से 3 गुने बहादुर हैं। उसके बाद कस्टर्ड भी यही कहने लगा कि तुम सब सही कह रहे हो, तुम सभी बहादुर हो और मैं तुम्हारी बात से एग्री करता हूँ।
Belinda still lives in her little white house with her little black kitten and her little grey mouse, and her little yellow dog, and her little red wagon, and her Realio Trulio little pet dragon. Belinda is as brave as a barrel full of beers, and ink and blink chase lions down the stairs. Mustard is as brave as a tiger in a rage, but Custard keeps crying for a nice safe cage. कवि फिर से उन सभी बातों को दोहराता है। वह कहता है कि बेलिंडा अभी भी उसी सफ़ेद घर में रहती है। उसके साथ उसका कुत्ता, उसकी बिल्ली, चूहा और ड्रैगन भी रहते हैं, और उसके पास अभी भी रेड वैगन है। बेलिंडा अभी भी अपने आप को भालुओं की तरह बहादुर मानती है। इंक और ब्लिंक अभी भी शेरों को डराकर भगा देते हैं। मस्टर्ड उतना ही बहादुर है जितना एक टाइगर गुस्से में होता है, और कस्टर्ड डरपोक है और अभी भी एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोता रहता है।